ओके गैस, ये इन्फिनिटी का एक स्पीकर मंगाया था और ये मेरे पास ऑलरेडी एक है ब्लू कलर का, और ये एक नया लाया हूँ मैं ब्लैक कलर का। मुझे इसका साउंड बहुत पसंद है। एक्चुअली छोटा सा स्पीकर है, ब्लूटूथ स्पीकर है, लेकिन इसका जो साउंड है मुझे बहुत पसंद आता है। तो ठीक है, तो ये है पैकेट के अंदर कुछ भी नहीं है और बस ये सिंपल सा पैकेट, और ये है अपना क्यूट सा ब्लूटूथ स्पीकर। पीछे इसका इन्फिनिटी का लोगो है और इसका मॉडल नंबर वगैरह इन्फॉर्मेशन वगैरह है, और ये इसका स्विच है। तो ये मैं ऑलरेडी ऑन किया था, तो जैसे मैं इसको प्रेस करके रखता हूँ ये ऑफ हो गया, और इसको प्रेस करके रखता हूँ फिर से तो ये फिर से वो प्रॉम्प्ट बजता है पावरिंग ऑन। और यही आपका सारा बटन है। फॉर एग्जांपल अभी ये ऑन है, मतलब आपको ब्लूटूथ में जाके अपने मोबाइल डिवाइस या लैपटॉप में ब्लूटूथ में फाइंड करना है, तो आपको इसका मॉडल नंबर के साथ ये शो करेगा और उसके साथ आपको पेयर करना है। तो ये इन्फिनिटी फ्यूज़ पिंट बोल के आएगा और नेम उसका ब्लूटूथ में, तो आप उसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। और बाकी रहा, आपको अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपको दूसरे डिवाइस में कनेक्ट करना है, इसको डबल टैप करोगे तो दूसरे डिवाइस के लिए रेडी हो जाता है, आप उस कनेक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह आपको कुछ भी नहीं है, सब आपको करना पड़ेगा अपने मोबाइल या लैपटॉप से कंट्रोल करना पड़ेगा। वो बी का चार्जर से चार्ज कर सकते हो, या पोर्ट, ये उसका पोर्ट है। और बाकी यहाँ पर उसका एक चार्जिंग केबल दिया हुआ है टाइप बी का ही, ठीक है। और ये आप रेगुलर चार्जर में चार्ज कर सकते हो। फिर दोस्तों यहाँ पे मैं ब्लूटूथ में ट्राई कर रहा हूँ कनेक्ट करने के लिए ये छोटा सा स्पीकर इन्फिनिटी का। तो आप देख सकते हो अगर ये कनेक्टेड नहीं है तो ये ऐसे ब्लिंक करते रहेगा, ठीक है, ऐसे ब्लिंक करते रहेगा। मैं जाऊँगा और डन कर दूँगा, और जैसे आप कनेक्ट होते हो ना, इस पर कनेक्टेड बोल के प्रॉम्प्ट भी प्ले होता है। और नेक्स्ट है, आप यहाँ पे देख सकते हो ये कनेक्टेड है और ये 30% चार्ज है इसमें। डिसकनेक्ट एंड रिमूव डिवाइस का ऑप्शन भी आ रहा है। तो अभी कनेक्ट है, तो चलिए इसका ट्रायल ले लेते हैं साउंड का। फॉर एग्जांपल ये देखने वालों ने क्या क्या नहीं देखा होगा, मेरा दावा है कि तुझसा नहीं देखा होगा, जिस तरह मैंने तेरी राह तकी है पर देखने वालों ने क्या क्या फर्स्ट स्टेप का साउंड आता है। अगर एक जन मतलब फॉर एग्जांपल एक जन आप रूम में रह रहे हो और लैपटॉप में कुछ वीडियोस वगैरह मूवी वगैरह देख रहे हो, उस टाइम ये हेल्प होता है। जैसे कपल हो उस टाइम में भी ये हेल्प होता है। थोड़ा सा लगा दोगे, ये स्पीकर लगा के मूवी वगैरह प्ले करोगे तो अच्छा साउंड आता है। तो मैं नहीं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा साउंड है या समथिंग, लेकिन जितना भी है एवरेज है, अच्छा है, ठीक ठाक है। मैं इसको ज़्यादा बड़ा रेटिंग भी नहीं दूंगा। और अगर मैं रिव्यू देना चाहूँ तो मुझे ये बहुत पोर्टेबल लगा, मतलब जैसे आप कहीं भी ले के जा सकते हो। छोटू सा है, बैग में डाल दो या पॉकेट में डाल दो, और कहीं पर मतलब मूवी वगैरह देखना हुआ वहाँ पे आप बजा सकते हो। छोटा सा ब्लूटूथ स्पीकर है तो आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और ये समथिंग 999 अभी प्राइस इसका आ रहा है। और मेरे पास और एक भी है, तो आप देख सकते हैं ये ब्लू वाला एक है, मेरा पहले यूज़ करता था, ये मुझे बहुत पसंद आया था, इसलिए मैं और एक ऑर्डर कर लिया इसको। तो आप एक बार ट्राई कर सकते हो, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। एंड शायद ब्लू वाला अभी स्टॉक में नहीं है, सिर्फ ब्लैक वाला ही स्टॉक में है, तो मैं इसका लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। चलिए आज के लिए ये वीडियो में इतना ही, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।